हाय दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे टेक एजुकेशन में। आज मैं आपको लाया नई वीडियो। जो अभी डीएसबी हाल की तरफ से एक नोटिस जारी हुआ है। इस नोटिस में देख कर रखा है कि कल की डेट में नोटिस जारी हुआ है। आप देख सकते हैं, स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा। ये 16/11/2019 की डेट में तो किस चीज़ का ये नोटिफिकेशन दे रखा है इन्होंने। तो आपको मैं फुल डिटेल में आपको बताऊंगा वीडियो में। और आपको वीडियो पसंद आए तो अंत तक देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। तो शुरू करते हैं वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए। ये जो डीएसएसबी की तरफ से एक नोटिस जारी हुआ है आपका। तो ये जो आपके जो बच्चे एग्जाम हुआ था अभी हाल ही में, क्लर्क का, डिविजनल असिस्टेंट क्लर्क का, तो जूनियर क्लर्क का, डाटा एंट्री ऑपरेटर का, तो उसकी तरफ से जो बच्चे सिलेक्ट हुए हैं सेकंड एग्जाम के लिए, तो उनका एक नोटिस जारी हुआ है। तो ये कब इनका टाइपिंग टेस्ट होगा सेकंड पार्ट का, जो सेकंड टू टायर है, तो उसके नोटिफिकेशन जारी किया है अभी हाल ही में। तो जैसे आप देख सकते हैं कि इन बच्चों के ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है। तो देख सकते हैं आप ये इनकी सभी एग्जाम डेट दे रखी है इन्होंने, और एक एडवर्टाइजमेंट दे रखे किन बच्चों की जो एडवर्टाइजमेंट होगी और कितनी पोस्ट की जो कोड है इनकी सभी इसके अंदर मेंशन है। और देख सकते हैं किस पोस्ट पोस्ट के नाम जिनके सभी डाल रखे हैं और किस डिपार्टमेंट के अंदर इनकी पोस्टिंग के जो होगी, तो उसके अंदर सभी इन्होंने डाल रखा है। और जिन थोड़े से इंट्रोडक्शन इन्होंने डाल रखा है, इनमें आपको पढ़ के बता देता हूँ आपको मैं। जैसा आप फील्ड क्लर्क का एग्जाम अभी हुआ था हाल ही में, 15/51/12 का। तो उसका सेकंड तैयार करिए। एग्जाम की डेट आ गई है इनकी टाइपिंग की। तो थोड़ा स्क्रॉल करके थोड़ा आपको नीचे दिखा दूँ मैं आपको। तो इसमें आपके लिए फर्स्ट इन्फॉर्मेशन दे रखी है उन्होंने। जो बच्चे शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं फर्स्ट वाले में एग्जाम में, तो उनके लिए नोटिस है। और इनके लिए जो आपकी सेकंड पार्ट में जो लिखा हुआ है सेकंड में, तो टाइपिंग जो आपकी होगी शॉर्ट हैंड और टाइपिंग जो होगी इनकी, तो हो ये आपका एड्रेस दे रखा है। ये कहाँ पर होगी? इंदिरा गांधी दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी फॉर वुमेन, कश्मीरी गेट दिल्ली, भाई परमानेंट इंस्टीट्यूट फॉर बिजनेस स्टडी, शेखपुर दिल्ली। तो इस जगह आपका जो आपका एड्रेस रखा है, तो इस बच्चे को इस जगह तो आपको जाना होगा टाइपिंग देने के लिए। और जो आपका एडमिट कार्ड जारी होगा, जो कैंडिडेट का एडमिट कार्ड जारी होगा, वो डीएसएसबी के साइट पर अपलोड कर दिया जाएगा। तो अपनी एडमिट कार्ड जितनी आपकी डेट होगी उस दिन आपको इस जगह जाना होगा जो आपके एडमिट कार्ड पे डेट दी होगी। और आपको मैं बता दूं, जो आपकी इंफॉर्मेशन है वो आपको एडमिट कार्ड द्वारा सभी दी जाएगी, जो आपके एडमिट कार्ड डीएसबी के साइट पर अपलोड किए जाएंगे। और आपको नीचे और डिस्क्लोजर में थोड़ी जानकारी देता हूँ। जो आपको एडमिट कार्ड निकलेंगे, तो आपके साथ उससे आइडेंटिटी प्रूफ जो ओरिजिनल होगी, जैसे आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, अन्य पासपोर्ट अदर, और भाई सभी आपको एक आईडी प्रूफ मेंशन ले जानी होगी। इसकी फोटो को भी साथ में ले जानी होगी। और आपको जो नीचे नंबर लिखा है, ये जो आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा, आपको कलर फोटो 4x6 का जो हाफ होता है आपका, वो आपको अपने एडमिट कार्ड पे चिपकाना होगा। तो 2 सेकंड 2 पेज आपके एडमिट कार्ड के निकलेंगे, तो उस पर अपना फोटो सेकंड पेज पे चिपकाना होगा। दोनों मेंशन है, अपने कलर में अपना एडमिट कार्ड निकलवाएं। और एक पेज नहीं निकलवाना आपको, दिख रहा है इसमें आपको, नहीं तो आपको दोबारा निकाल दिया जाएगा। तो आपको एडमिट कार्ड के 2 पेज निकलवाने हैं। और ध्यान रखेंगे 4x6 का, जैसे आपने फर्स्ट ईयर में एग्जाम में फोटो चिपकाया था, ऐसे ही आपको फेस टू फेस, हाफ फेस और कलर फेस आपके होना चाहिए कलर फोटो में। तो इसलिए आपको फोटो थोड़ा ध्यान से ले जाना है 4x6 का। इसमें लिखा कैंडिडेट साइन द प्रोफाइल ऑफ द लेफ्ट हैंड। तो आप जिसका आपका एडमिट कार्ड जारी होगा, तो उसमें सेकंड पेज में आपका थंब इम्प्रेशन होगा, वो लगाइए। वो आपका वहीं लगेगा जहाँ आप सेंटर पे जाएंगे टाइपिंग करने के लिए। तो सभी बेसिक डिटेल्स में आप दे रखी है, जो आपकी नॉलेज अपने देसी साइट पे देखते रहेंगे अपने एडमिट कार्ड की डिटेल। और जो फिजिकल हैंडीकार्ड वाले भी इसी डीएसबी की साइट पर चेक करते रहेंगे। जो आपको अदर ईमेल्स पे, आपके मोबाइल्स पे इंफॉर्मेशन दी जाएगी कि आपकी कब एडमिट कार्ड जारी होगा, किस डेट में आपको जाना है, तो आपके मेल के या मोबाइल नंबर के थ्रू आपको बता दिया जाएगा। और आपका डीएसबी की साइट में अपडेट होगा। किसी कारण आपका फ़ोन नंबर अपडेट नहीं है, तो डीएसबी की साइट पर जाकर, डीएसबी मैं आपको दिखा देता हूँ, डीएसबी ऑनलाइन .nic के साइट पर जाकर अपने ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर अपडेट कर लें। और रेगुलरली आप डीएसपी की साइट पर जुड़े रहिए। तो बेसिक डिटेल में आपकी ये थी।
अगर आपको रजिस्टर नहीं है तो आपको इन्फॉर्मेशन कोई ऐसी नहीं मिल पाएगी। अगर हम चैनल से जुड़े रहेंगे तो जल्द से जल्द आपको DSB की साइट से इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। जैसे आप देख सकते हैं ऊपर ये, तो जब भी आपको 1 महीना टाइम दिया गया है टाइपिंग करने के लिए, तो इसलिए अपनी तैयारी में लग जाएँ और तैयारी टाइपिंग करने के लिए बहुत कम टाइम है आपको। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपनी तैयारी पे ध्यान दें और अपना परफॉर्मा तैयार करें कि आपकी टाइपिंग स्पीड कितनी सही आ रही है। दोस्तों, अगर किसी प्रकार की जानकारी आपको लेनी है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं इसकी पोस्ट के रिलेटिव, इसके सिलेबस से रिलेटिव, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, आपको सभी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। अगर मेरी दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ध्यान रखिए, जैसा आपको बताया गया है, एडमिट कार्ड की डिटेल आपके फ़ोन पर दी जाएगी, उस टाइम आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा। किसी अन्य प्रकार जानने के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।